अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास सैमसंग का मोबाइल है। टाइप सी जैक चेंज करना है इसका। ये हीट से निकालेंगे अभी हम इसको। ये हीट से हमने निकाल दिया इसको। ये अभी आपको जैक की हालत दिखाते हैं। जैक इसका ज़्यादा ही ख़राब था। अभी इसकी सफाई करेंगे अच्छे तरीके से। नया जैक लगाएंगे। जैक अच्छे तरीके से प्रिंट होल्ड करिएगा। प्रिंट होल्ड करने का फ़ायदा ये है कि ज़्यादा अच्छे से फास्ट चार्जिंग शो करता है, स्लो चार्जिंग नहीं करेगा। ये हमने जैक लगा दिया। अब ये देखें चार्जिंग भी शो करेगा। ये देखें चार्जिंग शो कर रहा है। अल्लाह हाफिज़।